आज की इस वीडियो में नाज़रीन आप जानेंगे बहुत ज़्यादा छींकें आना और बहुत ज़्यादा परेशानी होती है मरीज़ों को और वो छींकें लेते हैं बार बार। तो ऐसी सूरत में जो है उनकी बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। ज़रा सा भी झाड़ू लगाते हैं या ऐसी बच्चियां जो घर के अंदर बहुत ज़्यादा डस्टिंग का काम करती हैं या झाड़ पोंछ का काम करती हैं, तो उससे जो है उनको बहुत ज़्यादा छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। तो इस तरह जो है उनको खांसी नज़ला ज़ुकाम भी हो जाता है और ज़्यादा बार बार एक ही लगातार छींकें आती रहती हैं। तो बच्चियाँ जो हैं परेशान होती हैं। ऐसे ऐसे हजरात जो काम करते हैं बहुत ज़्यादा मट्टी में या बहुत ज़्यादा ऐसे कारखानों में जहाँ पर आटे का काम हो या मिर्ची वगैरह का काम होता है, तो वहाँ पर जो है बहुत ज़्यादा उनको लगातार छींकें आना शुरू हो जाती हैं और इस तरह उनको एलर्जी हो जाती है और वो बहुत ज़्यादा जो है बीमारी का शिकार होते हैं। तो ऐसी सूरत में आज मैं बहुत अच्छा नुस्खा बताने वाली हूँ। मेरी वीडियो एंड तक सुनिएगा और देखिएगा, क्योंकि ये बहुत अच्छा नुस्खा है और सर्दी के हवाले से बहुत अच्छा नुस्खा जो कि बहुत कारआमद आजमाया हुआ और तजर्बे से गुजरा हुआ। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बाजी परवीन और आप देख रहे हैं बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। तो नाजरीन, छींकें आना बहुत ज़्यादा मसला है। बहुत ज़्यादा सर्दी के अंदर बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं। ऐसी सूरत में आपने क्या लेना है, अदरक की चाय बनाकर आपने पीनी है। अदरक का 1 इंच का टुकड़ा, छोटे छोटे इसके टुकड़े काट लें और काट कर आपने जो है एक 1.5 का या आधा गिलास पानी ले लें। जब वो पक जाए, अदरक का अरक उसमें आ जाए, असर आ जाए, तो उसको छान कर आपने अदरक की चाय पीनी। इसमें थोड़ा सा चीनी भी मिला सकते हैं, शक्कर भी मिला सकते हैं, देसी शक्कर, जो कि बहुत ही अच्छी रहेगी सर्दी के मौसम में। सबसे पहले काम आपने ये करना। उसके बाद आपने दवाई का इस्तेमाल करना है। दवाई के अंदर जो है आपने जो है ये देखें, ये बनफशा, गुले बनफशा है और ये देखें ये बनफशा है। इसको आपने जो है इस्तेमाल करना है किस तरह कि आपने इसका इस्तेमाल इस तरह करना है कि इन चीज़ों को आपने हम वज़न ले लेना है। जैसे कि बनफशा अगर आप ले रहे हैं और जो गुले बनफशा, इनको हम वज़न लेकर आपने दोनों को आपने जो है 1 गिलास 1.5 गिलास पानी में इसका जुशांदा बनाना है, बना के आपने छान कर पीना है। और इसके साथ जो है ऐसे लोगों के खून में सर्दी होती है, उनकी ताकत नहीं होती कि वो बीमारियों से लड़ सकें, इसलिए ये बेहतरीन नुस्खा है। अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको बहुत जल्द फ़ायदा हो जाएगा। आप इस्तेमाल करके देखें, बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़े भी पी सकते हैं। और यह अदरक की चाय आपने ज़रूर पीनी है जैसे मैंने बताया तरीकाकार। और शरबत एजाज़ आपने पीना है, वो भी ये बाज़ार में मार्केट में मिल जाता है। शरबत एजाज़ आसानी से मिल जाता है, वो भी जो है बहुत ज़्यादा छींकों के लिए बेहतरीन है। अगर आप इस्तेमाल कर देखेंगे तो आप खुश हो जाएंगे, क्योंकि ये जहाँ से पंसारी की दुकान से चीज़ें मिलती हैं वहीं पर आपको शरबत एजाज़ भी मिलेगा। आपने 2 चम्मच रोज़ाना पीने हैं। तो इस तरह जो है आपको फ़ायदा, नीम गर्म पानी में मिलाकर भी पी सकते हैं, वैसे भी आपने 2 चम्मच पी लेने। इस तरह जो है आपकी छींकें आनी बंद हो जाएंगी और आप में सेहतमंद तंदुरुस्त हो जाएंगे। आपको ताकत भी मिलेगी, क्योंकि ताकत से जो है बहुत ज़्यादा आप काम कर सकते हैं और तवाना रहेंगे, सेहतमंद रहेंगे और आपकी बार बार छींकें जो आ रही हैं वो भी नहीं आएंगी। तो ये आपने सर्दी के अंदर इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला आपको बहुत जल्द फ़ायदा होगा। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और जब आपको फ़ायदा हो जाए तो मेरे मरीज़ों के लिए ज़रूर दुआ करें। तो अगर आपको मज़ीद नुस्खे हासिल करना चाहते हैं तो आप मुझे ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज और ग्रुप तो आप जानते ही हैं। मज़ीद रहनुमाई के लिए विजिट करें मेरी वेबसाइट bajiparveen.com। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखना है, दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। इंशाल्लाह ताला कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।